और भाइयों क्या हाल है सबके। सिरमौर गॉड फार्म में आपका सभी का स्वागत है। ये बकरियां अभी जंगल में चरने के लिए जा रही हैं सभी। चल चल ये यहाँ पर पानी पी रही है। पैर फैसा लिया उसने कार्डियो इसने। डब्बू अंदर ही है। चल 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 हट। ये अभी सभी बकरियां जंगल में जा रही हैं चरने के लिए। इनमें सभी मैक्सिमम खस्सी बकरे हैं। किसी को खरीदने हैं तो डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, वहाँ से संपर्क कर सकते हैं। चलो इस झाड़ी को लोकल भाषा में करुंदा कहते हैं। इसको बकरियां बड़े चाव से खाती हैं। चल आजा, आप पीछे रही हो भाई। आजा।
ये बकरा लगभग 80 से 85 किलो के वेट में है। चल पीछे। इस झाड़ी का नाम करोंदा है। इसको बकरियाँ बड़े चाव से खाती हैं। इसमें खाने का फल भी लगते हैं। ये खट्टे मीठे होते हैं, देखो काले काले। या ये जंगली खजूर होते हैं, तो खा भी सकते हैं। ये बकरा उसी घास को खा रहा है, करोंदा। ये सभी बकरे इसी घास को खा रहे हैं, झाड़ी वाला। ये भी वही घास है जो ये खा रहा है। इस घास को लोकल भाषा में करोंदा कहते हैं। सारे जंगल में यही घास है।